नमस्ते, मैं डॉक्टर बी बालाकृष्णा, सीनियर चेस्ट स्पेशलिस्ट, एडवांस चेस्ट सेंटर, शंकर नगर, रायपुर से। बदलते मौसम में आप और अपने परिवार के सेहत के लिए एक बहुत ही जरूरी संदेश। आजकल बदलते मौसम, पॉल्यूशन और लाइफस्टाइल के चलते ब्रीदिंग प्रॉब्लम काफ़ी ही कॉमन हो गई हैं, जैसे एलर्जीज, लगातार खांसी आना, सांस फूलना या छाती में भारीपन। अगर आपको या आपके परिवार में किसी को भी ऐसे लक्षण महसूस हो रहे हों तो उन्हें नज़रअंदाज बिल्कुल भी ना करें। सही समय पर चेकअप और सही ट्रीटमेंट बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें, स्वस्थ रहें।